ये एक MP3 किट है। ऑलरेडी मैं एक वीडियो इस पे फुल डिटेल के साथ बना चुका हूँ। अगर आप लोग भी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। और इंशाअल्लाह ताला मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको इंस्टॉल करना भी आप लोगों को सिखाऊंगा और इसको एम्पलीफायर के साथ कैसे लगाते हैं वो भी बताऊंगा।